ये हमारी लिफ्ट की वायर है, कस्टम मॉडल है ये हमारा, लिफ्ट के हिसाब से बनाया है इसको। ये आपको टेस्ट करके दिखाते हैं मशीन। ये पूरा डबल कट, तीनों वायर बाहर इसकी, ऐसे ही इसमें बीच में डबल कट, में डबल कट। अब निकालते हैं इसके अंदर वाला वायर।